आपके सामने होस्टिंग की है नहीं, जाहिर बात है आपने होस्टिंग की भी है, आपने कॉमेडी शोज भी किए हुए हैं, तो मैं आपसे अभी मैं जरा देखूंगा ना टैलेंट आपका, ताकि लोगों को पता चले मेरे जो फैंस हैं और तमाम जो पूरे पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर जो हमारे आजकल हमारा चैनल जो है ना OSN पहला चैनल 285 पर जा रहा है और पूरे अपना मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका में देखा जा रहा है। तो इस वक्त आप जो है हमारे पूरे मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका में देखी जा रही है, ठीक है। तो चलते हैं, कुछ सुनते हैं आपसे। जरूर। एक छोटा सा, क्योंकि मैंने कहा कि मैं बचपन से शायद हूँ, आप रिकॉर्डिंग साइड में, तो इनका एक कलाम है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और जब मैं बहुत उदास होती हूँ या मैं बहुत ज़्यादा खुश होती हूँ, दोनों सूरत हाल में मैं वो कलाम सुनती हूँ। उसके थोड़े से बोल मैं आपको सुनाऊँगी। यार को हमने जा बजा देखा, यार को हमने जा बजा देखा, कहीं जाहिर कहीं छुपा देखा, यार को हमने जा बजा देखा, कहीं मुमकिन हुआ कहीं वाजिब, कहीं मुमकिन हुआ कहीं वाजिब, कहीं पानी कहीं बहा देखा, कहीं पानी कहीं बहा देखा, कहीं जाहिर कहीं छुपा देखा, यार को हमने ना बता देखा, कहीं वो बादशाही तख्त नशीं, कहीं वो बादशाही तख्त नशीं, कहीं का साली गदा देखा, कहीं का साली गदा देखा, यार को हम